तो अब ये जा रहा है प्रिंटिंग करने के लिए। प्रिंटिंग जहाँ पे ब्लास्टिंग होता है उधर जा रहा है, ब्लास्टिंग के पास। इसी को बोलते हैं बोट लैंडिंग प्लेटफॉर्म। इसके ऊपर जहाज़ आएंगी और रेस्ट होगी, जहाज़ यहाँ पे रुकेगी, मतलब उसका सामान वगैरह है जो डिसमेंटल होगा। और पतरा का सेट दिख रहा है ना, उसके अंदर ब्लास्टिंग होता है, तो उधर जा रहा है ब्लास्टिंग में अभी है। अब इसका टोटल मटेरियल जो है ना, ऊपर का जो नट बोल्टिंग सिस्टम है तो सारा निकल गया है। और अभी पूरा फाइनल मटेरियल इधर नहीं फिटअप हुआ था, लेकिन निकाल खोल दिया गया है। और अब धीरे धीरे सारा मटेरियल ब्लास्टिंग हो जाएगा। फिर ये फाइनल प्रोडक्ट है, अफशोर का है, समुद्र का है, जो कि